ये वीडियो साबित करती है कि सिर्फ बड़े मसल्स होना सिर्फ ताकत की निशानी नहीं होती। जब कुछ बॉडी बिल्डर ने अपनी ताकत एक कंस्ट्रक्टर वर्कर से तुलना करने की सोची। सबसे पहला चैलेंज था सीमेंट बैग को कंधे से ऊपर होल्ड करना। पहले तो बॉडी बिल्डर को परेशानी होने लगी, फिर किसी तरह उसने कर ही दिया। लेकिन जब कंस्ट्रक्टर वर्कर की बारी आई, उसने बिना किसी दिक्कत के कर दिखा। फिर चैलेंज को और मुश्किल बनाया गया और अब एक साथ 4 सीमेंट बोरे उठाना था। पहला बॉडी बिल्डर 3 बैग भी ठीक से नहीं संभाल पाया, 4 तो बहुत दूर की बात थी। दूसरा किसी तरह चारों उठा तो लिया, लेकिन उन्हें पकड़े रहना उनके लिए बहुत कठिन साबित हुआ। तो आखिर में कंस्ट्रक्टर वर्कर की एंट्री और उसने सबको दिखा दिया कि हर बार बड़ा शरीर ही सबसे मजबूत नहीं होता।